हैप्पी बर्थडे। थैंक यू मामा। कौन करूछ तमे सकाल सकाल बर्थडे बॉय? मु करूची हाउस बनाउची। हाउस बनाउछ आज तुम बर्थडे? हां। अच्छा कौन करियो बर्थडे रे? सब केक आनियो। हां और डेकोरेट करियो। हां बलून लगियो। हां और इतना पासी। थैंक यू। जय जगन्नाथ वेलकम बैक टू माय चैनल। जमती आप देखुले मुझे हूँ मो पुअर बर्थडे और मो पु को होगा 7 ईयर। तो ये आम बाहरी जाइए मंदिर पर। तो ये हूँ मंदिर मंदिर जगन्नाथ मंदिर अच्छे। तो चलते आम सहित पूजा कर जेहेतु पुअर बर्थडे अच्छे तो मैंडेटरी मंदिर दर्शन। तो चलते जावा। आउ सब ठाकुर आसुच्चंती माने रघुनाथ सब ठाकुर आसुच्चंती। गड़ पर्व लिखाई आम भी गोटे मेलन से मेलन बोधे। तो से सब माने गाँव मध्य ठाकुर सब आसपट साइड सेपट दी साइड ठाकुर अच्छे समस्त दर्शन करके चलते ना जा भितर को। तो आम ये देखा बेलू ठाकुर मान कपाट बंद अच्छी। तो आम एने कौन करूँ आम भाव शिव मंदिर कर शिव मंदिर टे पूजा करदेबू। तो तापर कारण मेलन लगी तो सब बहुत सारा लोक भी आसपाई प्रसाद भी सब खावा बोधे हो। तो बहुत भीड़ नना मैंने बोधे से बिजी अच्छा। तो प्राय ये नना ना आम केस छिड़ा है नना आसिले आ जन लेडीज तो से निजे ही जाकि भोग फोग लगे निजे ही पूजा करते भितर। किसी समय छिड़ा पर नना आसिले तो आम भोग देदेबा मो पुआ ना पूजा करदेबा। जन्मदिन नारे टी पूजा करते मामा ये सिबलिंग है क्या? ये गोटे मेन ठाकुर कह जाओ हाँ एपटे आलाव अच्छे ना नहीं ये अच्छे चल ये आलाव अच्छे। अभी दर्शन हो गया ना ऐसे रघुनाथ है रघुनाथ है रघुनाथ है। तो आम आसिक चकुली खाऊँ। मो पुक मुझे चकुल दे खाइबा मो जाऊँ मो गोटे बनैबी
कारण भोक बहुत जोर हो गलानी 10टा पर हो गलानी तो एबे सब एग्जाम चलती तो से क्या भी डाकुन कारण डाकिले भी कहीं आसबेनि कारण परदिन मैंने नेक्स्ट डे एग्जाम अच्छी तो कहीं आसबेनि से आम घरे खाली करदेबू आईटी मो झील नहीं आसी गोटे गिफ्ट से पूरा एक्साइटेड कारण फास्ट गिफ्ट कहले चले रैप करके देसी तो से बहुत खुशी है फाड़ी पकड़ देखा ऐसा नहीं बोलना टॉय नहीं बट ये क्या है छोटा परीक्षा अच्छी कि बर्थडे भी अच्छी बड़ा कम खेल अधिका तो ये आसे आम केक आने यहाँ हूँ केक फैक्ट्री भितर तो आलाउ ना से छुड़ा होकर आप कहले से आनीदेवे तो आम एना गोटे केक मंगाई छोट केक कारण आम 4-5 जन अच्छे तो केक मैंने कम लोक कौन किसी तो करेंगे घरे बस आम जहाँ तो चलना तो ये केक नहीं जावा घर को जावा किसी खाଇବା भी नहीं जावा आम घर खावा आम ही जहाँ खाई फ्रेश क्रीम टा आसो 250 नॉर्मल टा 110 अल्प क्रीम दरकार नॉर्मल टा नहीं जाना हाँ माने बहुत कम नॉर्मल टा नहीं जाना तो केक नहीं कि आसला पर आम से चीज जोटा कि नुआ खोलुचे आम भी केवे आसी नु तो चलते देखा ये आम पार्सल नौ चाउमिन स्प्रिंग रोल आ गोटे पापड़ी चाट आर सब दूसरी मो झील सी स्पॉन्सर कारण से जॉब कर कहला मु गोटे स्पॉन्सर करी आम किसी पैकेट भी नहीं जोटा कि आम पड़ोसी मानक देवाक तो से भी आम खाई जेहेतु से भी दिखती तो आम भी जमी भी देवा किसी न डाकिले भी आम घर देदेबू तो ये आसीगला केक आम रखीदे तो मो पु एने ट्यूशन होता है होगा 8:30 तो सार थे तो आम भाविलु चल एथर सार सहित ही केक काटिदेव तो आम आम जहाँ आनी ताकना खाऊ एंजॉय कर ठंडा पी जाइए आम स्प्रिंग रोल आ चाट्र अवस्था तो पूरा खराब।